बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग ट्रेनिंग की आज की क्लास में हम आपको डेड मोबाइल फ़ोन को चेक करने का तरीका और पीसीबी पर कुछ पार्ट्स की पहचान बताएंगे। ये हमारे पास एक डेड मोबाइल फ़ोन है। इसमें पावर बटन कीपैड सेक्शन में होता है। बाज़ औक़ात पावर बटन के वाटर डैमेज होने या जिन मोबाइल फ़ोन में पावर बटन अलहदा ऊपर या राइट या लेफ़्ट साइड पर लगा होता है, उसके ख़राब या शॉर्ट होने की सूरत में भी मोबाइल फ़ोन डेड हो जाता है। ये देखें, हम पावर बटन को दबा रहे हैं लेकिन मोबाइल फ़ोन ऑन नहीं हो रहा। इसी तरह फ्लिप और स्लाइड वाले ऐसे मोबाइल फ़ोन जिनमें पावर बटन एलसीडी सेक्शन में होता है, उनमें स्ट्रिप के ख़राब होने की वजह से भी मोबाइल फ़ोन डेड हो सकता है। इस डेड मोबाइल फ़ोन में सबसे पहले बैटरी कनेक्टर चेक कर रहे हैं। ये बिल्कुल ठीक है, अगर ख़राब हो तो तब्दील करें। बाज़ औक़ात इनकी टिप पर कार्बन आ जाता है तो उसे सीटीसी से साफ़ करना पड़ता है। नेक्स्ट स्टेप में टेस्टेड बैटरी लगाकर चेक करें। आप नई बैटरी इस्तेमाल कर सकते हैं, पुरानी बैटरी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बैटरी ठीक होनी चाहिए। अभी भी ये मोबाइल फ़ोन ऑन नहीं हो रहा। आप मोबाइल फ़ोन को रेगुलेटर पावर सप्लाई से भी चेक कर सकते हैं, उसके लिए अलग क्लास कराई गई है। नेक्स्ट स्टेप में अब हम मोबाइल फ़ोन को खोल रहे हैं। मोबाइल फ़ोन को खोलने के लिए आपको स्क्रू ड्राइवर ऐसे होल्ड करना होगा। अगर आप स्क्रू ड्राइवर को ऐसे पीछे से पकड़ते हैं और वो स्लिप कर जाता है, अंदर चला जाता है या बाहर ऐसे स्लिप कर जाता है तो खराश आ जाती है, अंदर जाए तो बहुत नुकसानदेह है, पार्ट्स टूट जाते हैं। ऐसे ही आप इसका अच्छे तरीके से ज़रा समझ लें। ये हर मोबाइल फ़ोन में इसको खोलने के लिए आपको स्क्रू ड्राइवर का ऐसे ही इस्तेमाल करना होगा। अब बाकी के स्क्रू खोलेंगे। पीसीबी पर ये माइक इंटरफेस है। ये क्रिस्टल आईसी लगे होते हैं। ये कीपैड और ऑन ऑफ को कंट्रोल कर रहे हैं। पीसीबी पर ये गोल सा पार्ट कॉइल है। ये लाइट सेक्शन में लगा होता है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में कोई लाइट की प्रॉब्लम यानी कि एलसीडी पर रोशनी नहीं आ रही या कीपैड सेक्शन में प्रॉब्लम है तो आप मोबाइल फ़ोन के पीसीबी पर इस हिस्से को चेक करें। ये कॉइल की आपको मुकम्मल पहचान होनी चाहिए। ये मेन कैपेसिटर है। ये ऑरेंज और येलो कलर का होता है। ये आप देख सकते हैं, इसमें नेगेटिव और पॉजिटिव होता है, इसे उल्टा नहीं लगा सकते। अगर ये वाला पार्ट शॉर्ट हो जाए तो मोबाइल फ़ोन मुकम्मल डेड हो जाता है। ये एक्सटर्नल एंटीना पॉइंट है। जिन इलाकों में सिग्नल कमज़ोर होते हैं वहाँ ऊंचाई पर एंटीना लगाकर उसकी वायर्स को इस पॉइंट पर लगाते हैं। अगर ये कनेक्टर टूट जाए तो आम पोजीशन में भी मोबाइल फ़ोन में सिग्नल नहीं आते। अब हम मोबाइल फ़ोन के पीसीबी को सीटीसी से वॉश करने के लिए मुकम्मल खोल रहे हैं। याद रहे कि सीटीसी से वॉश करने से पहले एलसीडी को ज़रूर अलहदा कर लें। बाद मोबाइल फ़ोन में एलसीडी पेस्टेड होती हैं, यानी कि टांकों से लगी होती हैं। ऐसी एलसीडी को पीसीबी से उतारने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ एलसीडी को सीटीसी से बचाएं। इस बोतल में सीटीसी है, ये एक लिक्विड है। सीटीसी का मतलब होता है कार्बन टेट्रा क्लोराइड। ये एक वैसे जूस की बोतल है लेकिन हमने इसमें सीटीसी डाला हुआ है। सारे पीसीबी के ऊपर सीटीसी मुकम्मल फैला दें और उसके बाद इसे तकरीबन 5-1 मिनट तक वैसे ही पड़ा रहने दें। उसके बाद एक आम टूथब्रश लेके आप इसको अच्छे तरीके से साफ़ करें। याद रहे कि बहुत अच्छे तरीके से एक एक पार्ट के एक एक कोने को साफ़ करना है। तकरीबन 40-45% मोबाइल फ़ोन सिर्फ सीटीसी से वॉश करने से ही ठीक हो जाते हैं। मसलन डिस्प्ले का फॉल्ट आता है, चार्जिंग का फॉल्ट आता है, ऐसे ही साउंड में कोई प्रॉब्लम हो या कीपैड वगैरह सेक्शन में कोई प्रॉब्लम हो तो उसको आप सीटीसी, जैसे कि भी ये डेड मोबाइल फ़ोन को हम सीटीसी से वॉश करके चेक कर रहे हैं। अगर ये मोबाइल फ़ोन ऑन हो गया इससे तो ठीक है, अगर नहीं ऑन होता तो फिर नेक्स्ट स्टेप लेंगे।
अब सीटीसी से वॉश करने के दौरान सीटीसी आईसीज के नीचे चला जाता है, पार्ट्स के नीचे चला जाता है। तो उसको खुशक करने के लिए आप हॉट एयर गन का इस्तेमाल करें। इस काम के लिए हॉट एयर गन की हीट को 1 पर और एयर को तकरीबन 4 या 5 पर सेट करें। आप अपने हाथ के ऊपर भी चेक कर सकते हैं इसकी हीट और एयर को। हीट बहुत मामूली होनी चाहिए और एयर बहुत तेज़ रखें। हीट इसलिए देते हैं कि पार्ट्स बहुत मामूली गर्म होकर उनके नीचे जो सीटीसी गया हुआ है वो भी साफ़ हो जाता है। मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग ट्रेनिंग के मज़ीद लेक्चर हासिल करने के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इन स्टील केज को ज़रा ज़्यादा हीट देनी होगी ताकि इनके अंदर भी जो सीटीसी है वो भी अच्छे तरीके से खुश्क हो जाए। ये इसको अच्छी तरीके से ड्राई करने के बाद आप एलसीडी लगाएं। एलसीडी के ऊपर हमने प्रोटेक्टर लगा दिया है ताकि ये बार बार हिले ना और इसका रिबन डैमेज ना हो। अभी हम ये पुरानी बैटरी से ही इसको ऑन करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। ये देखें मोबाइल फ़ोन ऑन हो गया है, यानी कि ये मोबाइल फ़ोन वाटर डैमेज की वजह से डेड था। कोई मामूली सा पार्ट इसका वाटर डैमेज था जिसकी वजह से ये ऑन नहीं हो रहा था। ये अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हो गया है। अगर ये मोबाइल फ़ोन सीटीसी से वॉश करने के बाद ऑन ना होता तो हम इसका नेक्स्ट स्टेप बताते आपको। ये बारीक और नरम रेशों वाला ब्रश है जिसकी मदद से आप एलसीडी के ऊपर जो डस्ट वगैरह है उसको साफ़ कर सकते हैं। डेड मोबाइल फ़ोन को ऑन करने के लिए आपको इन पॉइंट का ख्याल रखना होगा। मसलन पहले स्टेप में हमने बैटरी कनेक्टर चेक किए हैं, दूसरे स्टेप में हमने बैटरी तब्दील करके चेक की है और तीसरे स्टेप में हमने इसको सीटीसी से वॉश किया है। इसी तरह बाकी के मोबाइल फ़ोन को भी मरम्मत करने के लिए आप यही स्टेप ले सकते हैं। और मज़ीद लेक्चर हासिल करने के लिए, मज़ीद कोर्स हासिल करने के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, जिसके लिए नंबर्स और कांटेक्ट्स आपकी स्क्रीन पर आ रहे हैं। इंशाल्लाह हम आपको हर टॉपिक पर, मोबाइल फ़ोन को रिपेयर करने के हर पॉइंट पर और उनके पार्ट्स की पहचान और उसकी वर्किंग के बारे में मुकम्मल मालूमात देंगे। और इंशाल्लाह आप हमसे कोर्स मुकम्मल करने के बाद हर कंपनी के, हर मॉडल के, हर तरह के मोबाइल फ़ोन को मरम्मत कर सकेंगे। नेक्स्ट लेक्चर तक अल्लाह हाफिज़।